दुनिया में कई ऐसी शानदार पहाड़ियां हैं जो अपनी बनावट और आसपास के नज़ारों के कारण लोगों को आकर्षित करती है। ऐसी ही एक पहाड़ी नॉर्वे में स्थित ट्रोलटुंगा है। इस पहाड़ी में एक चट्टान ऐसे आगे निकली हुई है जैसे किसी ने अपने मुंह से जीभ बाहर निकाली हो। ये चट्टान दुनिया की सबसे शानदार चट्टानों में से एक है। इस चट्टान तक पहुंचने के लिए कई सीधी चढ़ाई और फिसलन भरे रास्तों से गुजरना पड़ता है। लोग यहाँ हाइकिंग और एडवेंचर के लिए आते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे और वीडियो के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।